ये चौथा साल का है पौधा। 7738। हे गाइस, गुड इवनिंग। जैसा कि मैंने आपको बताया था, मेरे हस्बैंड गए थे ड्रैगन फ्रूट का गार्डन, वहाँ से ये लेके आए हैं ड्रैगन फ्रूट। अगर आपको भी ऐसी सच वीडियोस अच्छी लगती है तो आप भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। बाय बाय।